हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय चैनल। आप लोगों में से इसका तो ये डाउट था कि बाइक में आप जब डिस्क ब्रेक यूज़ करते हो तो डिस्क ब्रेक में से स्क्विश स्क्विश का आवाज़ आता है, तो उसका सॉल्यूशन कैसे करना है। उसका सॉल्यूशन दोस्तों ऐसा है कि आपका ये जो डिस्क ब्रेक होता है, जब आप डिस्क ब्रेक अप्लाई करते हो तो डिस्क ब्रेक अप्लाई करने के टाइम पे बहुत बार ऐसा होता है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो लाइनिंग और ये आता है, तो यहाँ पे जब आप डिस्क ब्रेक ज़्यादा यूज़ करते हो या डिस्क ब्रेक यूज़ करते हो तो इसके बीच में ग्रीस जम जाता है। तो ग्रीस की वजह से जब आप ब्रेक पैड्स अपने यूज़ करते हो जो कि इसके अंदर होते हैं ब्रेक क्लिप के अंदर, तो जैसे ही आपने ब्रेक पैड्स दबाए तो उसकी वजह से आपका ये जो ब्रेक है वो स्क्विश स्क्विश का आवाज़ करता है। उसके लिए आपको बेसिक क्या करना है, उसके लिए अगर आपको वो चीज़ निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपना ये टायर व्हील खोलना पड़ेगा, ये ब्रेक खोलना पड़ेगा। वो दोनों खोलने के बाद आप इस ब्रेक को अच्छे से क्लीन कर लो। ये ब्रेक प्लेट है, इसको आप अच्छे से क्लीन कर लो फिर दोनों साइड से, और उसमें से सारा जो ग्रीस है आप निकाल लो। उसके लिए आप चाहिए तो आप अपना नॉर्मल वॉश प्लेट जिससे आप बर्तन धोते हो वो आप यूज़ कर सकते हो, विम लिक्विड यूज़ कर सकते हो, या फिर आप प्रोफेशनल जो बाइक के लिए मिलता है लिक्विड वो यूज़ कर सकते हो। प्लस यहाँ से आपको फिर ब्रेक प्लेट जो है इसके अंदर जो यहाँ पे इसको पकड़ता है ब्रेक को, आप उसको भी निकाल के वॉश कर सकते हो, जिसके वजह से वो पूरा क्लीन हो जाएगा। अगर आपका वो ब्रेक प्लेट ओल्ड हो गया है या जुना हो गया है उसके वजह से भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आपका ओल्ड हो गया है, जुना हो गया है, आपने ज़्यादा यूज़ किया है तो फिर उसको रिप्लेस कर दो, और उसके बाद आपका जो स्क्विश स्क्विश का आवाज़ है वो यहाँ से चला जाएगा। तो चलिए, मेरे को लगता है कि मैंने आपका जो ब्रेक का स्क्विश आवाज़ जो होने वाला चीज़ है उसका सॉल्यूशन मैंने यहाँ पे दे दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में मुझे बताइए, और बाय।